हेलो गाइस, मैं इमरान IK कम्युनिकेशन से। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये वीवो का V7 प्लस। इसमें चार्जिंग का फॉल्ट है। वीवो V7 प्लस, इसका चार्जिंग जैक ख़राब है। हम आपको बताएंगे चार्जिंग जैक कैसे रिपेयर होता है। ठीक है, आओ खोलते हैं सर। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं, जो अगली वीडियो के लिए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। हमने सिम ट्रे निकाल ली है सबसे पहले। अब इसके नीचे जो स्क्रू है, दो होते हैं, इसमें एक ही लगा हुआ है। इसको खोलेंगे आराम से, सही से दोनों स्क्रू खोलते हैं। बैक पैनल बड़े ध्यान से खोलेंगे। अब हम बैक पैनल खोल रहे हैं। बैक पैनल हमने खोल लिया। हम इसका फिंगरप्रिंट का पत्ता निकालेंगे। फिंगरप्रिंट का पत्ता हमने निकाल लिया, समझ लो। ओके, अब हम नीचे का इसकी क्या नाम है, जिंगर की डब्बी होती है, ये खोलेंगे, जिसमें चार्जिंग CC बोर्ड होता है। उसमें हम इसका जैक चेंज करेंगे। ओके, आप देखते रहें, हमारे साथ बने रहें। हम शुरू से एंड तक की वीडियो आपको दिखाएंगे। हमने ये जिंगर डब्बी के निकाल रहे हैं। जिंगर डब्बी निकाल ली हमने। अब हम पत्ते हटाएंगे, इसका मेन पत्ता हटाएंगे। और क्या नाम है तुम्हारा, चार्जिंग का हमने बोर्ड निकाल लिया। देखो, हम तुम्हें थोड़ा सा करीब ला के दिखाते हैं, अगर आपको नज़र आ गया तो। इसका देखो जैक अंदर से ख़राब हो रहा है। ठीक है, अब इसका जैक रिपेयर करेंगे। अब हम ये सारी चीज़ें साइड में कर देंगे। ठीक है, हमने स्टैंड में लगाना है। हमने जैक इसका उतारा है। अब इसको हम सही से इसको सोल्ड करेंगे। ठीक है, हम इसके अंदर जैक लगाएंगे दूसरा। मशीन के द्वारा से भी लगा सकते हैं, कोई आयरन से भी लगाता है। मैं मशीन से ज़्यादा सही लगाते हैं। मशीन से क्या है कि जल्दी प्रॉपर ओके बैठ जाता है। ठीक है, ये देखो हमने जैक लगा दिया है। हम इसमें दिखाएंगे तो मैं करीब करके। जैक देखो प्रॉपर ओके लगा हुआ है। ठीक है, अब हम इसमें बोर्ड में लगा के एक बार चेक करेंगे फ़ोन में चार्जिंग हो रही है नहीं हो रही। अब हमारे साथ बने रहें। देखो हमने चार्जिंग पे लगाया है, चार्जिंग का सिग्नल आ गया। कुछ वीवो के फ़ोनों में ऐसा होता है कि 10-12% के बाद इसमें ड्राइव शो करती है, ग्रीन पॉइंट आता है। अब मैं आपको इसमें दिखाता हूँ, थोड़ी देर रुको। इससे सिंगल में आता है, ठीक है, वरना फिर मैं इसे ऑन करके आपको परसेंटेज दिखाऊंगा, अगर उसमें नज़र आता है तो। अब मैं इसे ऑन कर रहा हूँ। मैंने ऑन करा, देखो चार्जिंग का सिग्नल आ गया।
चार्जिंग बिल्कुल ओके हो रही है, चार्जिंग बिल्कुल ओके की रिपोर्ट है। ओके, हम इसे बंद कर देंगे, स्विच ऑफ। अब इसमें वाइब्रेटर मोटर लगाएंगे, इसकी जो निकाली थी हमने। चार्जिंग मोटर हमने लगा ली। हम सीसी बोर्ड को फ़ोन में फिट करेंगे। इसको सही तरीके से फिटिंग में ले आएंगे। अगर ये सही से नहीं बैठा तो फिर हमारी फिटिंग नहीं आएगी फ़ोन की। ओके, अब इसमें स्क्रू कसेंगे हम। अब हम स्क्रू कसेंगे इसमें। हम बैक पैनल का फिंगरप्रिंट लगाएंगे। बैक पैनल में फिंगरप्रिंट है हमारा, लगा रखा हमने। उसकी पत्ती लगाएंगे हम फिंगरप्रिंट की। हमने बैक पैनल लगा दिया। और हम सिम ट्रे लगा देंगे। ट्रे लगा के इसका स्क्रू टाइट कर देंगे नीचे को। हम आपको ऑन करके चार्जिंग दिखाएंगे। और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, जो अगली वीडियो के लिए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, जो हमारी अगली वीडियो आप देख लो। अब देखो हम इसमें चार्जिंग लगा के दिखाते हैं। चार्जिंग इज़ ओके, बिल्कुल ओके की रिपोर्ट है बिल्कुल। ठीक है, अच्छा, ओके, बाय, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। अगली वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। ओके, अल्लाह हाफिज़।